لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا بالقاسم محمد اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في القرآن المجيد وقال الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صلوات على محمد وعلى محمد جس آیہ کریمہ کو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا جس میں پروردگار عالم نے وجوب روزہ کا ذکر کیا ہے. کل کچھ مطالب آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے گئے تھے کہ ہدف اور مقصد روزے کا یہ ہے کہ انسان متقی بن جائے, اور یہ بات یقینی نہیں ہے. تو ہر انسان کو کوشش کرتے رہنا چاہیے, کیونکہ پروردگار عالم نے فرمایا کہ لعلکم تتقون, شاید تم متقی ہو جاؤ. یعنی ایسا نہیں ہے کہ انسان روزہ رکھے گا اور متقی ہو جائے گا. پروردگار عالم نے ایک راہ کھول دی ہے, ایک طویل راستہ انسان کے لیے آراستہ کیا ہے ماہ رمضان کے ذریعے سے. یعنی اگر پروردگار عالم متقی بن جاتا, کہہ دیتا کہ جس انسان نے روزہ رکھا وہ متقی بن گیا, تو یہاں پر راستہ بند ہو جاتا, انسان پھر اس کے آگے کوشش نہ کرتا. تو پروردگار عالم نے ایک راہ کھول دی ہے, ایک راہ سجائی ہے ماہ رمضان کے ذریعے سے, راہ کو آراستہ کیا ہے تاکہ انسان کوشش کرتا رہے. شاید تم متقی بن جاؤ, یقینی نہیں ہے کہ, یعنی جو جتنا کوشش کرو گے, جتنا ماہ رمضان سے کسب فیض کرو گے, اتنا ہی زیادہ تمہارا مقام رتبہ بلند ہوتا چلا جائے گا. تو اسی لیے آپ دیکھیں کہ یہ مہینہ, اس کو ہم ماہ رمضان کہتے ہیں, یہ برکتوں کا مہینہ, یہ رحمتوں کا مہینہ ہے. عقل مند انسان ہے کہ وہ جتنی زیادہ رحمتیں برکتوں کو سمیٹ لے اس مہینے میں. یہ مہینہ روشنی کا مہینہ ہے, یہ منتھ آف لائٹ یعنی روشنی کا مہینہ ہے یہ, کہ جہاں رحمتیں پروردگار عالم کی چاروں طرف سے نازل ہو رہی ہیں. مغفرتوں کا مہینہ ہے, برکتوں کا مہینہ ہے. خود نبی نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ رحمتوں کا برکتوں کا مہینہ ہے. تو انسان کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ کوشش کرتا رہے. اگر آپ غور کریں کہ ہم جس مہینے میں ہیں, کہ اس کو ماہ رمضان کہا جاتا ہے, اس کو ماہ رمضان کس لیے کہا جاتا ہے, اس کی وجہ کیا ہے آخر؟ یہ رمضان بنا ہے مادہ رمضہ سے, جس کے معنی ہیں سورج کا شدت سے خاک پر چمکنا. رمضان کے معنی ہے شدت حرارت. کیا معنی ہے شدت حرارت؟ یعنی شدت سے سورج کا خاک پر چمکنا. اور پھر آگے بڑھ کے حدیث ہمیں سہارا دیتی ہے کہ اس کا نام رمضان اس لیے رکھا گیا. وجہ کیا ہے اس کا نام رمضان کیوں رکھا؟ ان لغوی معنی میں اور اصطلاحی معنی میں آپس میں نسبت کیا ہے؟ تو خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ انما سمی رمضان لانه یرمز الذنوب. کہا کہ اس مہینے کا نام رمضان اس لیے رکھا گیا کیونکہ یہ گناہوں کو خاکستر کر دیتا ہے, یہ گناہوں کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے.
ये गुनाहों को खत्म कर देता है। यूरोनूब यानी क्या मतलब कि गुनाहों को खत्म कर देता, राख बना देता है। इसलिए परवरदिगार आलम ने इस महीने का नाम क्या रखा, रमजान रखा। तो यानी ये परवरदिगार आलम ने मौका दिया है मोमिन को, इंसान को, कि वो इस महीने में आए और ज्यादा से ज्यादा इस्तफादा करे, मगफरतें लेकर जाए यहां से, रहमतें लेकर जाए। और आप देखें कि इंसान जितना ज़्यादा इस महीने में कोशिश करता चला जाएगा, अल्लाह की राह में कदम बढ़ाएगा, उसके सामने ये जो हिजाब मादी पड़े हुए हैं उसकी आंखों पर, वो हिजाब हटते चले जाएंगे। रमजान किस चीज़ का नाम है? रमजान नाम है आंखों से हिजाब मादी को हटा देने का। रमजान नाम है इस मजाजी दुनिया से निकलकर हकीकी दुनिया में आने का। कल मैंने जिक्र किया था कि रोजे का एक फलसफा यह है, इस भूख और प्यास का फलसफा यह है कि उमरा के जो साहिब दौलत हैं, साहिब मालो सरवत हैं, उनको यह एहसास हो सके कि इस दुनिया में गरीब भी रहते हैं, कमजोर लोग भी इस दुनिया में रहते हैं। तो एक फलसफा यह था, तो इसीलिए उनको एहसास हो सके कि जो लोग माल दबाए हुए बैठे हैं इस कायनात में, निजाम निजामे आदिलाना नहीं है। आप जाके देखिए, हुकूमतों ने माल दबाए हुए हैं, कुछ मखसूस लोगों के पास जखीरा है, बहुत ज्यादा पैसा है, लेकिन अक्सर अफराद जो है वो गरीब हैं, जिनके पास पैसा नहीं है, दौलत नहीं है, और वो भूख की मार में है। चारों तरफ से उनके ऊपर गुर्बत है, गरीबी है। तो क्या है ये महीना है? इसलिए ताकि एहसास हो सके अमीर और गरीब को, एहसास से फकीरी हो सके, एहसास से आजजी हो सके। आप देखें कितना अजीम महीना है कि परवरदिगार आलम ने यह एहसास दिलाया है। और रिवायतें हैं, मैं आपके सामने रिवायत पढ़ूं कि परवरदिगार आलम ने उमरा के माल में जो साहिब सरवत हैं, साहिब दौलत हैं, उनके माल में गरीबों के माल को रखा है। और हदीस है कि इन्नल्लाह सुबहानहू फरज़ फी अमवालिल अग़निया, कि अल्लाह ताला ने उमरा के माल में, गनी अफराद के माल में गरीबों का माल रखा है, यानी फर्ज किया है, उनके ऊपर वाजिब करार दिया है कि वो खर्च करें। अगर उमरा इस माल को जमा ना कर लेते तो कोई जमीन पर गरीब ना होता, जमीन के ऊपर कोई गरीब नहीं होता, कोई फकीर नहीं होता, कोई भूखा नहीं सोता। क्या है कि कुछ अफराद हैं कि जिन्होंने माल को गश्त किया है, इसलिए परवरदिगार कि जिन साहिब सरवत हैं, हम किसी भी काबिलों इस माह रमजान में कोशिश करें 10 रुपये, 5 रुपया, जितना हमारी हैसियत के मुताबिक हो, हम अपने नीचे वालों को देखें। हर इंसान ये समझता है कि मैं मुस्तहक हूँ, ज़रूरतमंद हूँ, नहीं। अगर हमें किसी काबिल अल्लाह ने बनाया है कि हमसे कोई नीचे है, तो हमारे ऊपर ज़रूरी है, चाहे 10 रुपये से, 5 रुपये से, उसकी मदद ज़रूर करें इस माह रमजान में। क्योंकि हमारे माल के अंदर परवरदिगार आलम ने फ़र्ज किया है, जो भी साहिब दौलत और सरवत है, जो माल रखता है, उसके ऊपर फ़र्ज है। तो ये रमज़ान का एक फ़लसफ़ा क्या है? एक फ़लसफ़ा ये है कि ये हिजाब मादी जो पड़े हुए हैं इंसान के ऊपर, वो हिजाब हट जाए और इंसान खुदा की राह में आगे बढ़े। एक फ़लसफ़ा यह है माह रमज़ान। एक सलावत पढ़ें बाबा आज़म बलंद। तो परवरदिगार आलम ने एक फ़लसफ़ा ये बयान किया। दूसरा फ़लसफ़ा इस माह रमज़ान का ये है, एक फ़लसफ़ा ये कि गरीब और फ़कीर दोनों मसावी हो सके, बराबर हो सकें। और बहुत सी रिवायतें हैं कि जिनको मैं छोड़ रहा हूँ और आगे बढ़ रहा हूँ। दूसरा फ़लसफ़ा ये है कि इंसान की शहवत जो होती है, जो इंसान को गुनाहों की तरफ बढ़ाती है, ख्वाहिशात, उम्मीदें, आरज़ूएं, शहवत, उस ख्वाहिशात को मोतदिल किया जा सके, उस ख्वाहिशात को कंट्रोल किया जा सके, ये एक फ़लसफ़ा है रोज़े का। परवरदिगार आलम को सिर्फ भूखा रखना मकसूद नहीं है,
आज हमारे जवान बहुत से गुनाहों में मुब्तला हैं और वो आकर पूछते हैं कि मौलाना क्या किया जाए। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि अपने आप को गुनाहों से बचाएं, लेकिन फिर भी सोशल मीडिया का ज़माना है, जहाँ निगाह डालते हैं वहाँ उरियानियाँ हैं, चारों तरफ जो है वो गुनाह हो रहे हैं। स्कूल में जाए तो वहाँ गुनाह, कॉलेज में जाए वहाँ गुनाह, यूनिवर्सिटीज़ में जाए वहाँ गुनाह, हर जगह हमारे लिए गुनाह बहुत ज़्यादा आसान कर दिया गया। और सबसे आसान चीज़ है ये मोबाइल, कहीं जाने की जरूरत नहीं। जो पढ़ा लिखा तबका नहीं है, अगर स्कूल नहीं जा रहा, हॉस्टल नहीं जा रहा, कहीं नहीं जा रहा है वो, उसके लिए मोबाइल जो है वो सारी आफात की जड़ है। मोबाइल खोलेगा, बहुत से गुनाह इंसान के लिए बड़ी आसानी से मैसर होते हैं। तो अब इससे बचा कैसे जा सके? कहा कि हम कोशिश करते हैं, इरादा करते हैं, लेकिन हमारे इरादे इतने कमजोर हो चुके हैं गुनाहों की वजह से कि हम अपने इरादों में कमजोर पड़ जाते हैं। हम रोज इरादा करते हैं कि अगर हम एक गुनाह के बाद एक मायूसी इंसान के अंदर पैदा होती है, आप देखें जब इंसान गुनाह करता है तो एक मायूसी होती है जो इंसान को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करती है। कहा कि उस मायूसी के बाद हम तौबा करते हैं, लेकिन कल फिर उसी गुनाह को कर रहे होते हैं, कल फिर वही गुनाह होता है जिसको हम रिपीट कर रहे होते हैं। तो हम किस तरह इस गुनाह से बचें, किस तरह हम अपनी हिफाजत करें? तो ये बेहतरीन महीना है। उलमा ने बयान किया और रिवायतों का ये खुलासा है कि अगर इंसान रोजे रखे, ये मुजर्रब तरीन अमल है कि अगर इंसान रोजे रखे तो उसकी ख्वाहिशात कंट्रोल में आ जाती हैं। उलमा बयान करते हैं कि रोजे रखे, किसी बड़े गुनाह में मुब्तला हो गया है, जिसकी आदत पड़ गई है कि वो रोजा रखे, उसका मिजाज मोतदिल हो जाता है कि वो गुनाहों से रुक जाता है। रोजा रखे इंसान सिर्फ माह रमजान में नहीं, उसके अलावा भी। क्यों? रोजे का फलसफा यह कि जब इंसान रोजा रखेगा उसको यह एहसास रहेगा कि अगर वो हाथ से गुनाह करता था, उसको यह एहसास रहेगा कि मेरे हाथ का रोजा चला जाएगा। अगर वो आंखों से गुनाह कर रहा है, उसको यह एहसास रहेगा कि मेरी आंखों का रोजा चला जाएगा। अगर वो पैरों से चल कर कहीं गुनाह कर रहा है तो वो अपने आप को कंट्रोल करेगा। अगर उसके जहन में कोई ख्याल आ रहा है, उसके दिल में कोई ख्याल पैदा हो रहा है किसी के लिए, तो वो सोचेगा कि अगर मैंने इस जहन में, इस दिल में, इस कल्ब के अंदर इस ख्याल को पैदा किया तो मेरे दिल का रोजा चला जाएगा। तो इसलिए कहा है ये ख्वाहिशात कंट्रोल होती हैं किसके जरिए से? भूख के जरिए से। आज होता क्या है, हमें ऐसी ग़िज़ाएं दी जा रही हैं, ऐसी ग़िज़ाएं कि जिससे हमारे जज्बात भड़कें, हमारी शहवतें उभर के आती हैं, ऐसी ग़िज़ाएं मुहैया की जा रही हैं। आज गुनाह बहुत आसान कर दिया गया है। इंसान मोमिन खाता है, मुसलमान खाता है, अब वो खाने के बाद गुम है, खोया हुआ है, उसके जहन के ऊपर शहवतें तारी हैं, दिलो दिमाग पर शहवतें तारी हैं, ऐसी ग़िज़ाएं दी जा रही हैं कि मजबूर हो जाता है इंसान गुनाहों में पड़ने पर। इसीलिए परवरदिगार आलम ने इस एक महीने में बुलाया है कि इस रोजे के फलसफे को समझो। जब इंसान रोजा रखेगा, भूखा होगा, ये ग़िज़ा इसके अंदर नहीं जाएगी पेट में, जो मुख्तलिफ ग़िज़ाएं आ रही हैं जिससे इसका वजूद बन रहा है, और ये एक महीना खास तौर से रोजा रखेगा, वो रुतूबतें तो हमारे वजूद में पैदा हो गई हैं, वो गंदगियां, वो आलूदगियां, वो रदालतें जो हमारे वजूद में पैदा हो गई हैं, वो इस एक महीने में खत्म हो जाती हैं। तो कितना बेहतरीन फलसफा है गुनाहों से बचने के लिए इंसान को, कि रोजा रखो, गुनाहों से महफूज रहोगे, गुनाहों से बचते रहोगे। क्या होता है ये, तो मैंने गुनाहों की तरफ मुतवज्जे कर रहा हूं आपको, लेकिन आप देखें, गौर करें, बाज औकात इंसान कोई गुनाह नहीं कर रहा होता है, लेकिन फिर भी बहुत से वाजिबात को छोड़ देता है या उसमें ताखीर कर देता है, कर रहा है, अंजाम दे रहा है। होता क्या है, जनाबे यहया इब्ने ज़करिया जो अल्लाह के नबी हैं, यहया इब्ने ज़करिया, एक वक्त उनकी मुलाकात शैतान से हुई, शैतान से मुलाकात हुई, बड़ी हैबतनाक नज़र में शैतान उनके सामने मौजूद है, और जैसे ही उन्होंने शैतान को देखा तो क्या देखा कि एक
चेन जिसको कहा जाए या कोई रस्सी लटकी हुई है या कोई हथियार लटका हुआ है उसके, बहुत मुख्तलिफ हथियार हैं। उन्होंने पूछा कि ये क्या है, ये क्या चीज़ है? कहा कि मैं इसके ज़रिए से लोगों के, इन हथियारों के ज़रिए से ये हरबे हैं मेरे लोगों को बहकाने के। कहा इनके ज़रिए से मैं लोगों को गज़ब दिलाता हूँ, गुस्सा दिलाता हूँ। कहा मैं इसके ज़रिए से लोगों की शहवतें भड़काता हूँ, मैं इसके ज़रिए से लोगों को गुमराही में डालता हूँ। ये सारे हथियार हैं जिनका मैं इस्तेमाल करता हूँ मुसलमानों के ऊपर, मोमिनीन के ऊपर। कहा अच्छा, अल्लाह वालों के ऊपर ये सारे हरबे इस्तेमाल होते हैं। पूछा कि क्या कभी तूने कोई हरबा मेरे खिलाफ भी इस्तेमाल किया? कहा कि नहीं, मैं आप पर तो कामयाब नहीं हो सका, लेकिन एक मर्तबा या एक अमल आपका ऐसा है कि जिससे मैं खुश होता हूं। कहा कि वो अमल कौन सा है जिससे आप खुश होते हो? कहा कि वो अमल वो है कि जब आप शिकम सेर हो जाते हैं, मुख्तलिफ तरह की ग़िज़ाएं दस्तरखान पे लगी होती हैं और आप जो है वो शिकम सेर हो जाते हैं, तो एक वक्त वो आता है कि आप इबादतों में ताखीर कर देते हैं, जिसकी वजह से क्या होती है, आपके वाजिबात में ताखीर हो जाती है। तो एक वजह ये, जब इंसान शिकम सेर हो जाता है तो क्या होता है, नहीं छोड़ रहा वाजिब लेकिन तर्क करने लगता है वाजिबात को। तो आप गौर करें कि किस तरह से शैतान, तो आप कहा कि ये फिर उस बात जनाब यहिया ने किया कि आज के बाद जो मैं कोई ऐसा काम नहीं करूँगा कि जिसकी वजह से मेरे वाजिबात ताकीर हो जाए। उस वक्त शैतान ने कहा कि आज के बाद मैं किसी बंदे मोमिन को नसीहत नहीं करूँगा। मैंने भी वादा कर लिया किसी बंदे मोमिन को नसीहत मैं आज के बाद नहीं करूँगा। तो उस वक्त से तो हमें चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि इस माह में हम इस माह सियाम के ज़रिए से, माह रमज़ान में रोज़ों के ज़रिए से ज़्यादा इस्तेफादा करें ताकि हम गुनाहों से बचें। एक सलवात पढ़ें बाबा के बुलंद। आप हज़रात से इल्तिमास है एक मरतबा सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा कर मरहूम सैयद आबिस रिजवी इबन अख्तर हुसैन रिजवी, मरहूम सैयद साकिब रिजवी इबन अख्तर हसन रिजवी की रूह को इसाल फरमा।